ऐसे ही करने में मज़ा आता है। अभी देखिए आपने इसकी, तो मैंने गेम अभी अभी डाउनलोड किया है, खेलने में बहुत मज़ा आ रहा है। कोई जा रही है मतलब गाड़ी भाई साहब, कोई मज़ा आ रहा है। ये बढ़िया। आप देख सकते हो 170 की स्पीड से जा रहा हूँ। इस गाड़ी की स्पीड इतनी है 170। यार स्पीड ज़्यादा होनी चाहिए थी, तब और मज़ा आता। देख सकते हैं आप लोग 1 मिनट से खेल रहे हैं, 1 भी बार आउट नहीं हुआ। अरे यार